अरे यार, घर पर अकेला हूँ। शंती का माजा ले रहा था और ये साला फ्रिज की लाइट क्या बकचोदी है। भाई, भूत है क्या या मेरी आंखों में धक्कन घुसा है। साला दार लागने लागा। चुड़ूंगा, आइसक्रीम के लिए भी दार लागने लागा क्या। चलो निकाल लेते हैं साले। अरे फ्रिज, तू पगल हो गया क्या? अभी भी लाइट ऑन है। साला तो दूंगा मैं तुझे। बस यार, आज से फ्रिज के सामने अकेला नहीं रहूंगा। साले ने ही दर्द दे दिया। पर हाँ, आइसक्रीम खाया बिना मैं चैन से बैठ नहीं सकता। चल निकाल लेते हैं साले के बच्चे। अरे ये क्या, फ्रिज खुद बैंड हो गया। साला काम खत्म और डर गया मैं। छोड़ूंगा यार, घर अकेला रहना का मतलब बस डर और आइसक्रीम ही होता है क्या साले? बस यार, अब फ्रिज के साथ नेगोशिएशन करना पड़ेगा, नहीं तो साला नेक्स्ट टाइम तोड़ दूंगा। अरे भाई, ये आइसक्रीम भी क्या साला इतनी डरावनी चीज है। चौदूंगा, फ्रिज ने मुझसे मजाक कर रखा है। साला फ्रिज, अगले टाइम तू ये करतूत किया तो मैं तुझे सबके सामने तोड़ दूंगा, समझा साले? बस यार, अब घर अकेला रहना मतलब दार प्लस आइसक्रीम, और ये दोनों मिलकर साले ने मुझसे मजाक कर रखा है। अरे साले, चलो आइसक्रीम खाते हैं, वरना दार से मैं अपनी ही चुड़ूंगा हालत कर दूंगा। अरे यार, ये फ्रिज भी ना कभी बैंड कभी खुला, साला हर बार दर्राता है। साले फ्रिज, अगले टाइम तू मेरे साथ ये मजाक किया तो साला जानूंगा मैं तुझे। अरे भाई, डर और मजा दोनों एक साथ। ये आइसक्रीम भी साला दरवानी निकली। बस यार, अब घर अकेला मतलब सिर्फ डर, आइसक्रीम और छोड़ूंगा मजाक, और साला फ्रिज हर बार जीत रहा है।